Hi guys, I am Mahi. Welcome back to my channel. So this is gonna be a vlog, a very random vlog. To be honest, मैं हर बार vlog start करती हूँ, हर बार सोचती हूँ नहीं यार vlog ज़्यादा करना चाहिए, हर बार बोलती भी हूँ यहाँ आके कि नहीं अब से ज़्यादा करूँगी, बट इस बार फिर से बोल रही हूँ कि ज़्यादा करूँगी. बट ठीक है. आई होप दैट यू एंजॉय दिस व्लॉग. आई होप दैट माई वॉइस इज़ क्लियर. मैं चिल्ला नहीं रही हूँ क्योंकि आज मैंने माइक लगाया हुआ है. जस्ट गोना कीप यू हियर फॉर अ सेक. आज का प्लान, माई प्लान इज़ कि मुझे ना थोड़ा कंटेंट शूट करके रखना है क्योंकि मैं जा रही हूँ दिल्ली. आई एम गोइंग टू नोएडा एक्चुअली 3 दिन बाद. इट्स माई कज़न सुकृति's बर्थडे. लाइक अगर आप पहले से मेरे वीडियोज़ या व्लॉग्स देख रहे हो तो यू नो हर. ठीक है. एंड शी इज़ वन ऑफ माई बेस्ट फ्रेंड्स. आई absolutely love her. This is gonna be like I think her last birthday single. Then she'll also get married next year before her birthday. बट यस आई एम सो एक्साइटेड क्योंकि मैं स्पेशली अब उसके ही घर रहने जाऊँगी. अदरवाइज़ मैं या तो अपनी बहन के घर जाके रहती थी नोएडा में एंड देन आई यूज़ टू विजिट हर. बट नाउ माई सिस्टर हैज़ शिफ्टेड टू मुंबई. So I'm just gonna go like good 4 to 5 days with her, and then I'm gonna go to my family. Like my papa lives in Ghaziabad, and तो मैं उनके पास जाके रहने वाली हूँ उसके बाद. दिस इज़ द प्लान. मैंने पूरा तुम्हें चिट्ठा बता दिया है कि मैं दिल्ली क्यों जा रही हूँ. ठीक है. उससे पहले आई एज आई सेड आई हैव अ लॉट ऑफ वर्क टू फिनिश. आई ओनली हैव वन डिलीवरेबल जो लाइक ब्रांड के लिए है. इस पर तुम अभी टिके हो. लाइक मेरा फ़ोन एक्चुअली ऑर्गेनिक के बॉक्स पे रखा हुआ है. सो आई हैव टू फिल्म अ यूट्यूब वीडियो फॉर ऑर्गेनिक. आई एम सो एक्साइटेड. लिटरली इस बार मैं बहुत एक्साइटेड हूँ. इसमें मैंने सुकृति के लिए भी एक्चुअली एक गिफ्ट मंगाया है. एज आई टोल्ड यू इट्स हर बर्थडे. आज फिर से तीसरी बार आई थिंक मैं बोलूँ कि आज का प्लान बता देती हूँ. तो मैं आज का प्लान बता देती हूँ गाइस. मैं करने वाली हूँ शूट. आई हैव टू शूट फॉर ऑर्गेनिक. आई हैव टू शूट एन ऑर्गेनिक वीडियो. मतलब सब कुछ स्पॉन्सर नहीं होता है यूट्यूब चैनल पे. 2 3 4 वीडियोज़ होती है. बाकी ऑर्गेनिक कंटेंट तुम्हारे लिए भी तो डालूंगी ना, लाइक दिस व्लॉग. तो आई हैव बीन ट्राइंग दिस न्यू ब्रांड लिटिल बॉक्स. आज भी मैंने उसका ही पहना है. यू गाइस इतने आई डोंट नो हाउ दिस ब्रांड इज सो अफोर्डेबल क्योंकि दिस इज लाइक सच एन अमेजिंग फैब्रिक. एंड इनका जो बेसिक्स है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा है. तो आई एम गोना मेक अ वीडियो फॉर लिटिल बॉक्स. एंड मैंने 2 3 ड्रेसेस जो मिंत्रा से मंगाई थी वो. तो इट्स गोना बी लाइक अ मिक्स हॉल ऑफ random clothes that I've ordered online, not like a particular one brand. बहुत ज़्यादा आई नो तुम्हें लग रहा होगा कि बोली जा रही. बट अगर तुम्हें मेरे व्लॉग्स देखने हैं प्लीज़ देख लेना यार. प्लीज़ वापस आ जाना मेरे चैनल पे. मुझे ना ऐसे बात करना बहुत पसंद है. एंड आई थिंक नॉर्मल जो क्लोथिंग वाली वीडियोज़ होती है उसमें कितनी ही बकवास कर लूँगी. अभी तो मैं दिस इज़ लाइक अ रैंडम व्लॉग. तो मैं कुछ भी बोल सकती हूँ, कुछ भी कर सकती हूँ. सो plus I am in a mood of talking today. So yeah, but अभी एक्चुअली श्रुत आया था ऊपर स्टूडियो में हूँ ना मैं अभी. तो श्रुत आया था कि चल हम इंस्टाग्राम के लिए भी कंटेंट फिल्म कर लेते हैं. एंड बिकॉज आई वॉज गेटिंग रेडी आई वाज लाइक उनको लगेगा यार 20 मिनट तो मैं कुछ और कर ले. देन लुक एट हिम स्लीपिंग लाइक अ बेबी. राइट. ओके. देयर ही इज स्लीपिंग on the sofa. He was waiting for me कि जल्दी रेडी हो. but ठीक है. I have to literally सबको संभाल के जाना मुझे जाने से पहले. I love this area so much. By the way, I don't know if I've talked in a vlog or something, but ये मैंने Amazon से ऑर्डर कर लिया था इंस्टाग्राम पे देख देख के. शू ऑर्गेनाइज़र. दिस इज़ प्रिटी कूल. लाइक मैंने पहले भी प्लास्टिक के बड़े सारे ऑर्गेनाइजर्स यूज़ किए हुए हैं बट दिस वन इज़ so much better. Like seriously, the quality and the look of it is pretty good. This is what I'm wearing actually. Very cute shorts from URBANIC. And this top I told you now, little box hai. Very comfy and I would like, it's like elevated basics, so
pretty cool. Now let's go and do some work. Okay, so मैं इसको अनबॉक्स कर रही हूँ. तो मैंने सोचा कि मैंने कैमरा क्यों नहीं ऑन किया. व्लॉग में यार सब कुछ आना चाहिए है ना. सो लेट्स डू इट टुगेदर. हाँ, तो मैं बोल रही थी कि ये मेरा कोलैब है ऑर्गेनिक से, ठीक है. एंड यूजुअली कोलैब्स में लाइक I, of course, I only choose the clothing that I want to show in my videos. So I am so excited for this क्योंकि बहुत ही मस्त चीज़ें मैंने सिलेक्ट करी है. पूरा प्रॉपर नहीं दिखाऊंगी क्योंकि फिर तुम वीडियो क्यों देखोगे, है ना. They always send these stickers. It's so cute. मैं हमेशा अपने फ़ोन की बैक पे लगा लेती हूँ. But I'm very excited for one particular dress. I think dress है कि कौन सा देखना पड़ेगा. But look at this belt that I ordered. This is so cute. It's like a jute material का belt. So ये तुम्हारी पूरी बैग पे आके and then you tie it in front. It's so cute. It's so summer friendly. I love I love spending my money on belts because I think कोई basic outfit को भी ना वो एकदम मस्त accentuate कर देता है बहुत ही तमीज़ से. Oh my goodness, what is this? What are you? Okay, so this is like a one shoulder top, ठीक है. This is completely backless and यहाँ पे ना तुम्हारे flower, I told you in my previous videos कि ये जो ऐसा huge flower है ना वो बहुत ही ऐसा fashion में है. Oh my god, I love it so much. I'm gonna enjoy wearing it in Delhi. Just pray for me that I go out in Delhi क्योंकि मैं हर बार बहुत प्लान करके जाती हूँ that I meet a lot of my creative friends and create collaborative content with them. And this is so nice, you guys. So happy. बहुत ही ज़्यादा statement making कपड़े मंगाए हैं इस बार मैंने URBANIC से. So I'm very fashionable, you may say. Oh, so cute. So I got this little bag as well. This is so cute. यार ये कलर एक तो इतना ट्रेंड में है ना. ये छोटू सा बैग है ये. Okay. Smells funny. Smells like वो जो तुम होली में हमारे होली पे वो जो बलून नहीं आते बहुत रबर वाला स्मेल है. But it's trendy. I like it. As I said, I'm not gonna show you everything. बहुत एक्साइटेड हूँ मैं ये टॉप के लिए. ये टॉप देखने के लिए तुम्हें रुकना पड़ेगा वीडियो के लिए. Oh, so this is the dress that I ordered for Sukriti. Haha. This, I think she would love this. She's into some colors these days. And yeah, we also have a bag, one more bag. This is too pink. Too pink. Where is your strap, my baby? What is... oh fuck, did they forget to send me? No, not you guys. I was so scared कि मुझे strap भेजना तो नहीं भूल गए. This is so cool, you guys. This is your poppy pink. Okay, it's 3 o'clock and अभी तक मैंने film करना start नहीं किया. Now I'm gonna film. मेरा ये जो mic मैंने पहना है वो charged ही नहीं था. सो हो सकता है व्लॉग में भी तुम्हें पहले वाली क्लिप्स में ऑडियो ढंग से सुनाई ना दे रही हूँ. बट देखते हैं. आई एम स्टार्टिंग विथ माई लिटिल बॉक्स एंड मिंत्रा वीडियो. मुझे इसी लाइक द माइक इज़ कनेक्टेड टू माई फ़ोन तो मैं ऑडियो इसमें ही रिकॉर्ड करती हूँ एंड वीडियो इज़ फिल्म्ड इन माई कैमरा. तो अब मैं बंद करने वाली हूँ व्लॉग बिकॉज आई हैव टू रिकॉर्ड द ऑडियो एंड आई विल सी यू. इसके बाद आई थिंक आई एम गोना गो फॉर lunch like नीचे. So I'll see you there. Let's have lunch. So I'm eating शिमला मिर्च आलू की सब्ज़ी.
भाई मेरी आवाज़ से ही ऐसा लग रहा है कि बहुत थक गई हूँ. I don't know, but I am hungry. Okay. आज तो कुक भी नहीं आया. मम्मी ने बनाई है इतनी मस्त, यहाँ पता नहीं कैसे इतनी. लुक एट दिस रोटी. इतने परफेक्ट गोल है, इतनी पतली और इतनी टेस्टी होती है ना इनके हाथ की रोटी. आई डोंट नो कैसे. जस्ट गोना हैव माई लंच नाउ. ऑल्सो मैंने ये लाया कल ओट चिप्स फ्रॉम न्यूट्री नॉट न्यूट्री. बहुत टेस्टी है यार ये. मतलब पता नहीं लग रहा है कि ओट्स के काफ़ी टेस्टी है. लाइक इसमें 2-3 फ्लेवर्स और थे, बट इट्स वेरी टेस्टी. बारिश हो रही है गाइस थोड़ी थोड़ी, और ये लड़का चाय नहीं बना रहा. चाय बना दे बेबी. तू तो लैक्टोज इंटॉलरेंट है, तुझे क्या चाय पीनी है? आलमंड मिल्क वाली. अबे चलना तुम्हारे अमीरों के चूचे. आलमंड मिल्क में टी बना दो. टी लाचे पीनी है मेरे को आलमंड मिल्क में, बिकॉज आई एम लैक्टोज इंटॉलरेंट. And please don't put अदरक. हाँ जिंजर, put ginger, only ginger. एक ही चीज होता है ना वो तो. तुम्हारा अदरक का, तुम्हारे अदरक हजम का होती है, तुम्हारी जिंजर हजम होती है. जिंजर and it's sugar free. Excuse me. No sugar. नहीं No sugar. मेरे से ज्यादा नखरे ना तेरे होते हैं कोई भी कैफे जाके. So please stop it. भाया आलमंड मिल्क है आपके पास? नहीं है. मैं आलमंड लेके आई हूँ घर से. निकाल दो इसमें से दूध. ये लो ऐसे करके निकाल. आलमंड में ऐसे दूध निकालते हैं? कुछ पता है? You know I'm putting this on vlog and you're doing बदतमीजी. रईस है हम. रईस है. वो बोलती नहीं है. अबे तू रहने दे, तू रईस बोल दे पहले. अनुष्का शर्मा नहीं बोलती. हाँ नहीं रईस मूवी नहीं आई थी क्या? रईस होती है. अबे रईस होता है. गाइस आप एक सीधा रखो. गाइस आप बताओ रईस होता है या रईस होता है? रईस होता है. रईस नहीं होता है. रईस होता है. अच्छा तेरी माँ की कच्ची नहीं निकालने दे. तेरी माँ की लाइक तेरी दिमाग नहीं सटका हुआ पहले से. तेरा अगर पीछे से टकरा गया इतना अच्छा मीम बनेगा ना. मैं इधर हो जाऊं पहले. हाय गाइस डांस नहीं. गाइस मैंने एक वीडियो शूट. यार बोलने देना, उनको नहीं पता है वो जो. तू चुप हो जा. आई वाज सेइंग कि मैंने एक ही वीडियो कर पाई मैं यूट्यूब एंड एक हमने रील करी है. उसके बाद भाई ये 4 बजे उठा है. सोचो ये तब से सो ही रहा था. एंड देन आई फेल्ट स्लीपी. फिर बारिश हो गई और हम मम्मी को भी लेने गए थे मामा के घर. बहुत सारी चीज़ें हो गई है और अब मैं बहुत ही ऐसा आलस वाले मोड में आ गई हूँ. मुझे हो रहा है कि बस कोई चाय बना के दे दे. नो आज कभी कभी तो चलता है यार दूध. थोड़ी सी एलर्जी झेल लूँगी मैं. हेलो गाइस. सो आज इसका सेमीफाइनल है एक टूर्नामेंट का. बहुत ही फैमिली में जो ऐसे टूर्नामेंट्स नहीं होते वो ये लोग खेल रहे हैं क्रिकेट. एंड आई एम वेयरिंग दिस वेरी कंफर्टेबल शर्ट एंड माई लेगिंग्स. मैं एक भी मैच में नहीं गई इसको चीयर करने, तो ये शायद सेमीफाइनल में तो चल रहा है. ओके एंड इट्स वेरी लेट. इट्स अराउंड 10 o'clock एंड लोग का मैच ही स्टार्ट होगा आई थिंक 11. सो इट्स गोना बी अ लॉन्ग नाइट एंड yeah, let's go.
Guys, this vlog is so random. I just cannot deal with it. But it's 2 days later and I have my flight today. It's Monday 29th and याद है ना उस दिन मैंने बोला था कि I have to shoot for URBANIC as well and I did not and could not and मैच की वजह से we were coming so late ना. सुबह 5 बजे हम घर आ रहे थे and पूरा दिन आलस भी नहीं मैं बोलूँगी यार, थोड़ा इतनी तो ह्यूमन बॉडी को नींद की ज़रूरत होती है. सो वी वर जस्ट डूइंग दैट. हर बार की तरह मैंने एंड टाइम पे ही करा है अभी भी शूट. सो दिस इज़ लाइक वन ऑफ द टॉप्स. ओ माई गॉड यू गाइज, दिस इज़ लाइक so effing romantic top. Absolutely love. Like मैंने ये बैग इसलिए कैरी किया है. दिस इज ऑल्सो फ्रॉम URBANIC but I have carried this just for some edge. Absolutely love it. Twinning with my garbage bag. Just kidding. So I'm leaving for like 9-10 days now. So I have to like संभालो all the studio also. So yeah, quickly I just have 1 more hour. मेरा अभी भी पैकिंग भी पूरा नहीं हुआ है. So चलो आंटी. गाइस, तो मुझे लकीली कैब नहीं मिली. मैंने बहुत ट्राई किया. नाउ ही इज कमिंग टू ड्रॉप मी एट द एयरपोर्ट एंड बहुत मेरा मन कर रहा था कि आज मैं सोचा था नहीं, आज तो मैं स्टारबक्स पे पैसे नहीं खर्चूंगी. बट देन इसने मुझे कन्विंस कर लिया कि मुझे पिला दे ऐसा करके. तो मैं हो गई हूँ बट या फाइनली गोइंग टू दिल्ली. He is very sad. Are you? या तो कैमरा पे नहीं बताएगा. बताऊंगा ना, क्यों नहीं. मैं तो इसलिए मैं इसको छोड़ने आ रहा हूँ कि मैं इसको लेट करवा सकूँ, इसकी फ्लाइट छूट जाए. इतनी स्लो चलाऊंगा ना, इतनी स्लो. बेबी यार क्या करूँ, गाड़ी इतनी मतलब स्पीड लिमिट में तो चलानी पड़ती है ना. I am so excited क्योंकि देखो मैं लाइसेंस लाया नहीं हूँ अपना, ठीक है. बेबी यार तो फिर क्या होगा ना कि मैं जानबूझ के कोई लॉ ब्रेक करूंगा, वो हमें साइड में कर देगा. ऐसी बातें मत बोल. और आधे घंटा मैं फिर अभी मत बोल अगर ऐसी बातें. तो पैसे भी लेके नहीं आया तो चालान भी नहीं भरना पड़ेगा मेरे को. 2 दिन मुंह पे हमारी सरस्वती बैठती है. कब? 2 दिन कह रही हूँ, 2-5 दिन में. 2 दिन? कौन से दिन? सो अभी मैं जाऊंगी ना एयरपोर्ट पे. बहुत गुस्सा आता है मुझे वहाँ पे कि इतना घटिया एयरपोर्ट है अहमदाबाद का. आई थिंक. और अब तो अरे वो रेनोवेट हो रहा है, घटिया कुछ नहीं है. स्टारबक्स भी बंद कर दिया. रेनोवेट हो रहा है यार. पिछली बार मुझे इतनी भूख लग रही थी. आई थिंक यू वर आल्सो. वो प्राडा वाडा खोल रहे हैं उधर. प्राडा खोल रहे हैं. नहीं, सबवे वाले कह रहे हैं हम अपनी वो कर रहे हैं, इन्वेंटरी कर रहे हैं. बेवकूफ कहीं के खोल के. और कितनी भूख लग रही थी हमें. याद नहीं है जब हम. अच्छा हाँ, वो रास्ते है एयरपोर्ट जाने के, तो इसको लगता है कि हाईवे वाले रास्ते जल्दी पहुंच जाएंगे. मुझे पता था कि लेट पहुंचेंगे. अच्छा. इसलिए मैंने हाईवे वाला रास्ता ही लिया. झूठ बोल रहा है. तूने मुझे बोला है हाईवे से जल्दी पहुंचते हैं. हाँ, पर वही तो मैं तुझे बोला है ना. मुझे अंदर पता है कि ट्रैफिक अभी बहुत होगा. गंदा है तुम यार. ऐसा क्यों कर रहा है? एक तो चल नहीं रहा मेरे साथ. मुझे गुस्सा होना चाहिए. दे मेरे को. मैंने कम बहुत आए से चलवाई. अगर तुमने ज्यादा डलवाई होती तो ये देख भी पाती ना कॉफी. क्योंकि आइज है ना, तो उसके पास आइज ज्यादा होती तो ज्यादा देख पाती. चलना दुनिया. Guys, I have reached the airport, but मैं अपनी ईयरफोन्स भूल गई हूँ यार. ईयरफोन्स कैसे भूल सकता है ना कोई. एंड आई नो, पता नहीं मेरी आवाज़ भी आ रही होगी कि नहीं, बिकॉज माई माइक इज़ लाइक inside the bag. I don't know. I'll reach home भी नहीं. I'll meet my cousins at 11 o'clock. तो सोचो यार तब तक मैं क्या करूँगी. It's only 7 right now. Alright, so I have reached Delhi. एंड बहुत टाइम बाद मैं टर्मिनल 3 पे आई हूँ. आई थिंक विस्तारा ही मैंने पता नहीं कितने टाइम बाद ली है. माई फ्लाइट वॉज लेट एक्चुअली. 10:30 पे मैं लैंड हुई हूँ, जबकि इट वॉज सपोज टू लैंड एट 10. सॉरी फॉर द एंगल बट आई डोंट हैव माई माइक ऑन.
Just gonna collect my luggage and see my cousins. So excited. Hello guys. मैंने भी बोला था उसे वीडियो बनाने के, जाके पहले उससे मिल ले। पर ये तो पहले जाके भाई से मिली ना। भैया ने पहले हाथ खोल लेते ना। नहीं करना था ना। थैंक यू गाइस मुझे लेने आने के लिए। आई फील लाइक अ सेलिब्रिटी। तो मैं वो लेके आना चाहिए था, ऐसा नाम का पकड़ के खड़ा होना चाहिए था। हम चल कर आए इतनी दूर से। थैंक यू। पीछे फेंक दिया यार। अरे यार आजा।